ये है वीडियोकॉन 90 लीटर का फ्रिज। खाली शुरू के लाइन में ठंडा है मगर कॉइल पूरा कुछ भी नहीं है और कंट्रोलर है नॉर्मल पे। बास आ रहा है, कितना दिन से बंद है। हेलो अमित, अरुण बोल रहा हूँ। अरे मंजीत का भाई बोल रहा, मंजीत का भाई। कारपेंटर तुम ही ना? यहाँ पे ठंडा हो चुका है। तुम बनाते हो, पेंटिंग नहीं करते इसको? चौक पे छोटा मोटा ही करना है और यहाँ पे उसके ऊपर जो भी लगा पॉलिश ही करना है, मान लो। ठीक है, वो करना है। गैस चार्जिंग करना पड़ेगा। 6 कुर्सी है एक टेबल पे। हो गया फ्रिज गैस चार्जिंग करके। इसका ड्रायर ब्लॉक था तो ड्रायर चेंज किया। इसमें भी ड्रायर ब्लॉक होने की वजह से कूलिंग नहीं हो रहा था। गैस चार्जिंग हो चुका है। चेक कर लो, देख लो। जल्दी से क्या पता चलेगा? क्या कूलिंग नहीं हुआ? नहीं, इसका ये तो पतला जो है ना, ये तो ठंडा है। ठंडा हुआ, अभी ठंडा हुआ ना? ये अभी हुआ ये तो कब हुआ था? इसकी तो इतनी देर से चालू तो अभी चालू किया ना। इतना जल्दी होता है ये ठंडा? हाँ तो क्या स्टार्टिंग में ज़्यादा फेंकता है क्या? अभी वो पूरा कंटिन्यू पूरा बॉडी तक नीचे तक कूलिंग करेगा ना। अभी वो पता चल जाएगा अभी। ये तो हो चुका है अभी। चलो ओके। जैसा दिखता रहा हो गया, हो गया ठंडा। हमारा काम हो गया। थैंक यू फॉर वॉचिंग।